दोस्तों ये बोना आदमी नल से गंदा पानी भरकर चल पड़ता है। यहाँ पर दो बॉडी बिल्डर आपस में बात कर रहे होते हैं। तो यह बोना आदमी चुपके से जाता है और दोनों बॉडी बिल्डर के ऊपर गंदा पानी फेंक देता है। उसके बाद गेट को बाहर से बंद कर देता है और सामने आ रहे एक बॉडी बिल्डर को बाल्टी अंदर ले जाने को कहता है। जैसे ही गेट में कदम रखता है देखता है कि दोनों भीगे हुए हैं। उसके बाद बॉडी बिल्डर इसके हाथ में बाल्टी देखकर समझ जाते हैं। उसके बाद बॉडी बिल्डर इस आदमी का स्वागत करने के लिए रेडी हो जाते हैं। इस आदमी की हालत देखने से पहले अगर आप इंडिया से वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दें। इस आदमी के बॉडी बिल्डर ने हाथ पैर और मुंह तोड़ दिया।